ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة. صلوات على محمد وعلى محمد. پروردگار عالم کا شکر ہے کہ اس نے ہمیں یہ توفیق عطا فرمائی کہ شب جمعہ جیسی بابرکت رات میں ہم امام حسین کی مجلس کرنے کے لیے آمادہ ہوئے ہیں. اور یہ بڑا عظیم ذکر ہے، بڑا بابرکت ذکر ہے. یہ امام حسین کا ذکر ہے کہ جس کے لیے رسول خدا نے حدیث میں ارشاد فرمایا کہ حسین چراغ ہدایت ہے، حسین کشتی نجات ہے. اگر رسول کی حدیث سہارا نہ دے تو انسان سمجھ نہیں سکتا کہ حسین کسے کہتے ہیں. آج رات جس مناسبت سے مجلس ہم نے برپا کی ہے، سفر امام حسین، امام حسین کا کربلا کے لیے مدینے کو چھوڑنا، یہ مناسبت آج کی رات کی مناسبت ہے. 28 سفر کو امام حسین مدینے سے نکل گئے، مگر اتنا آسان نہیں تھا. امام حسین نے ان 5 مہینوں کے سفر میں بہت بڑے بڑے کام کیے ہیں. یوں ہی نہیں، امام حسین کا نام آج تک زندہ ہے. ان 5 مہینوں سے پہلے اتنا لوگوں نے امام حسین کو نہیں سنا تھا، لیکن ان 5 مہینے میں تمام عالم اسلام میں امام حسین کا چرچا ہو گیا. ہوا کیا تھا آج؟ کیوں مدینہ چھوڑا تھا؟ کبھی اس بات پہ توجہ کرنے کی ضرورت ہے کہ کیوں مدینہ کو چھوڑا حسین نے. یہ کام کی جو کربلا جا کے کیا، یہ مدینے میں رہ کر بھی امام کر سکتے تھے، مگر امام حسین نے اپنی آئیڈیولوجی کو چھوڑا ہے، اپنے مقصد کو پہنچانا چاہا ہے کہ اگر میرا مقصد سمجھ جاؤ گے تو سمجھ جاؤ گے کہ حسین کسے کہتے ہیں. اتنا عظیم کام کیا ہے. جب یزید کا باپ واصل جہنم ہوا، تھوڑی تاریخی پہلو کو آپ کی خدمت میں پیش کروں گا، یہ ہے اسلام کی ہسٹری تاریخ. جب یزید کا باپ واصل جہنم ہوا اور یزید کے باپ نے مخفی طور پر چھپا کے وصیت کی تھی کہ میرے بعد میرے بیٹے یزید کو مسلمانوں کا خلیفہ بنا دیا جائے، مسلمانوں کو کہیں سے کہیں تک امید نہیں تھی کہ معاویہ کے بعد یزید جیسا بدکار بھی خلیفہ بن سکتا ہے. مگر کیونکہ ایک قانون آ چکا تھا مسلمانوں کے پاس، خود بنایا ہوا، خود ساختہ قانون، وہ کیا تھا کہ بھائی جو بھی رہا ہو، جیسا بھی رہا ہو، اب کیونکہ خلافت کی کرسی پر بیٹھ گیا ہے، اب اس کو مان لیا، کیونکہ اس سے پہلے بھی مان لیا تھا اچھے اچھوں کو، تو یہ قانون بن چکا تھا. ادھر واصل جہنم ہوا یزید کا باپ، ادھر یزید نے مدینے کے گورنر کو ولید کو خط لکھا کہ فوراً، یہ نام میں لکھ کر بھیج رہا ہوں، یہ جتنے نام لکھ کے بھیج رہا ہوں فوراً ان سے بیعت لے لی جائے. سب نے بیعت کر لی، یزید کی بیعت، یزید کی بیعت ہو گئی. شام کے لوگوں نے کر لی، مکے کے لوگوں نے کر لی، بہت سے لوگوں نے کر لی، مگر کچھ اشخاص اور کچھ شخصیتیں باقی تھیں کہ جنہوں نے ابھی تک یزید کی بیعت نہیں کی تھی، اور ان شخصیتوں میں سب سے اوپر جس کا نام تھا وہ رسول کے علاوہ سے حسین کا نام تھا. ان سے بیعت لے لو. میں پوچھوں گا، یزید کتنے بڑے بڑے صحابی تیری بیعت میں آ گئے ہیں، چھوڑ دے حسین کو، حسین سے کیوں بیعت لانا چاہتا ہے؟ تو تمام عالم اسلام کا خلیفہ بن چکا، رہ خلیفہ، تجھے کیا ضرورت ہے حسین سے مقابلہ کرنے کی، حسین سے بیعت لینے کی؟ تو شاید یزید جواب دے کہ تم نہیں جانتے سارے اصحاب کی اپنی جگہ اہمیت ہے، سارے مسلمان مجھے خلیفہ مانے یا نہ مانے، لیکن اگر حسین نے میری بیعت نہیں کی
हुसैन वो है कि जिसकी बैरत के लिए यजीद बेकरार। सब बैरत कर ले, लेकिन मुझे अपनी हुकूमत के लिए सबसे अहम जिसकी बैरत है वो हुसैन है। वलीद गवर्नर है यजीद का मदीने में। इमाम हुसैन दस्तरखान पर बैठे हुए थे, साथ में अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर, दोनों खाना तनाव फरमा रहे थे। इसी अस्ना में हाकिम मदीना वलीद का पैगाम लेके उसका दरबार का एक सिपाही आया, कहा हाकिम ने पैगाम भेजा है और आप दोनों को दरबार में तलब किया। इमाम हुसैन बैठे थे और अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर, कहा दोनों को दरबार में तलब किया है। इधर अब्दुल्लाह बिन ज़ुबैर कि जिसे किसी बात की कोई खबर नहीं थी, मगर हुसैन जो एक एक चीज से वाकिफ थे। अब्दुल्लाह ने पूछा, या हुसैन क्या बात है, इस तरीके से हमें तलब करने की सबब वजह क्या है? इमाम हुसैन ने कहा कि यजीद का बाप वासिला जहन्नुम हुआ और यकीनन ये खबर इसलिए है कि ताकि हमसे बेअद ले ली जाए, हमसे इकरार दिया जाए कि हम तस्लीम करें कि यजीद खलीफा वक्त है। हुसैन क्या इरादा है? मेरा इरादा तो यह है कि मैं मर जाऊंगा, अपनी जान दे दूंगा, मगर यजीद के हाथों पर बैरत नहीं करूंगा। इधर इमाम हुसैन ने कहा, इधर अब्दुल्लाह ने क्या कहा? हुसैन ने कहा आप क्या करेंगे? अब्दुल्लाह बिन ज़ुबैर ने कहा कि या हुसैन मैं खाने काबा पर चला जाऊंगा और वहां पनाह ले लूंगा, वहां यजीद मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। इमाम हुसैन ने कहा मैं अपनी जान दे दूंगा। अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर ने कहा मैं काबे पे जाके जान बचा लूंगा। यहीं से पहला फैसला हो गया कि देखो काबे पे पहुंचकर अपनी जान बचाने वाले और होते हैं और अपनी जान देके काबा और इस्लाम को बचाने वाले को हुसैन कहते हैं। दरबारी वलीद में पहला दरबार है ये अहले हरम के लिए। इसके बाद ज़ैनब भी दरबार में गई, सैयदा सज्जाद भी दरबार में गए, मगर इस कयाम की इब्तिदा मदीने के दरबार से हुई। वलीद का दरबार है। इमाम हुसैन ने बनी हाशिम को इकट्ठा किया और वलीद के दरबार की तरफ चले और बाकी तमाम बनी हाशिम को, अब्बास वली अकबर और कासिम को, तमाम को दरबार के बाहर रोक दिया के अंदर हुसैन अकेला जाएगा। यह ना हो कि हुसैन लश्कर को लेकर आया है, नहीं, हुसैन अकेला आया है, तनो तनहा आया है और हुसैन को मालूम था मैं अकेला भी जाऊंगा तो दरबार में ये मेरा कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे। हुसैन उस शुजा का नाम है। ऐसा नहीं है कि मौला अब्बास करबला में शुजा बहुत बहादुर थे और इमाम हुसैन माजल्ला बहादुर नहीं थे, नहीं, इमाम हुसैन भी इतने बहादुर थे कि अगर असर आशूर तलवार ना रोकते, निदाए गैबी ना आती तो अकेले सारे यजीदी लश्कर को फिन्नार कर सकते थे। हुसैन ने अब्बास को बाहर रोका, मैं अकेला अंदर जाऊंगा, देखूं कि अंदर क्या खबर है। पहुंचे, दो लोग थे, हाकिम मदीना गवर्नर मदीने का वलीद बिन उतबा और इससे पहले का गवर्नर जो इस वक्त मुशाविर था, मशवरा देने वाला था, या जिसको कह सकते हैं वजीर था, मरवान, ये दोनों वहां मौजूद थे। इसके बाद जब इमाम हुसैन दरबार में पहुंचे हैं तो दरबार में जाने के बाद सबसे पहले हाकिम ने, मदीने के गवर्नर ने, यजीद के गवर्नर ने यजीद के बाप के मरने की खबर इमाम को सुनाई। इमाम ने इजहार तसलियत किया, इजहार गम किया कि हाँ अफसोस हुआ उसका मरने का, आए रजक पड़ी। इमाम ने कहा अब मुझसे क्या चाहते हो? कहा यजीद का हुक्म यह है हुसैन, यजीद के हाथों पे अपना हाथ दे दीजिए, यजीद की बैअत कर लीजिए, आपके लिए इसी में भलाई है कि यजीद की बैअत कर लो। अच्छा, इमाम हुसैन ने क्या जवाब दिया यहां पर? इमाम हुसैन ने बैअत से इनकार नहीं किया पहली बार। इमाम हुसैन ने कहा ठीक है, मैं यजीद की बैअत करूंगा, मगर मेरी शर्त है। देखे कैसे घेर के लाए हैं जालिम को। क्या शर्त है?
कहा यहां नहीं करूंगा, कल मजमाए आम में बुलाओ और इकट्ठे हो जाओ, कल मजमाए आम में हुसैन अपना फैसला सुनाएगा, हुसैन कल मजमाए आम में फैसला सुनाएगा, दरबार में छुप छुपा के बयान नहीं करूंगा। यहां जो ये जुमला कहा इमाम हुसैन ने, जो गवर्नर था मदीने का, वो समझ नहीं पाया जुमले की बारीकी को। उसने कहा ठीक है हुसैन कल आ जाना, मगर जो गवर्नर पहले का था और इसका मुशाविर था मरवान, ये बड़ा बदबख्त था, ये समझ गया कि हुसैन क्या कहना चाह रहे हैं, ये नादान नहीं था, समझ गया। कहा मरवान ने कहा ए वली आज की रात हुसैन को जाने मत देना। कहा क्यों ना जाने दो। कहा आज रात अगर ये दरबार से निकल गए तो फिर तेरे हाथ नहीं आ सकते। एक बात मैं पूछना चाहूंगा, आखिर ये क्यों कहा, आखिर वलीद से क्यों कहा, मरवान ने इस बात पर एग्री क्यों नहीं कहा कि कल हुसैन मैदान में आने के बाद अपना फैसला सुनाए, क्योंकि मरवान को पता था अगर मदीने के मैदान में हुसैन आ गए और हुसैन ने एक बार अपनी जबान मदीने के आम लोगों के सामने खोल दी ना, तो एक भी आदमी मदीने में यजीद का हिमायती नहीं बचेगा। अगर मैदान में आ गए, क्या कर रहा है वलीद, हुसैन को मैदान में नहीं आने देना, इसी दरबार में बेहत लो हुसैन से। अब उसके बाद मरवान ने कहा है हुसैन यही बेहत करनी पड़ेगी, या तो यही बेहत कर लो या यही तुम्हारा सर काट देते हैं। ये वक्त था कि जब इमाम हुसैन को जलाल आया है, इमाम हुसैन को जलाल आया है, और इमाम हुसैन ने कहा कौन हाकिम बना है मुसलमानों का। कहा यजीद इब्ने मुआविया हाकिम बना है। इमाम हुसैन ने आया रजात पड़ी इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन व अला इस्लाम व सलाम, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, और इस इस्लाम पर सलाम हो, हुसैन का खुदा हाफिजी हो इस इस्लाम से, कि जिसका हाकिम यजीद जैसा बदबख्त बन गया है। मौला इन्ना लिल्लाह तो मुसीबत के वक्त पड़ जाती है, आपने दरबार में यह खबर सुन के क्या पड़ी है। इमाम हुसैन बताना चाहते हैं कि मुसलमानों तुम्हारे लिए इससे बड़ी मुसीबत क्या होगी कि तुमने यजीद को अपना खलीफा मान लिया है, ये तुम्हारी सबसे बड़ी मुसीबत है। हुसैन ने कहा मरवान तू मुझे कत्ल करेगा। नहीं तू मुझे कत्ल नहीं कर सकता, तेरी औकात नहीं है मुझे कत्ल करने की, ये ना भूलना कि मैं अली इब्ने अबी तालिब का बेटा हूं। इधर इमाम हुसैन की आवाज बुलंद हुई और उधर से दरवाजों को तोड़ते हुए अब्बास और अली अकबर दरबार में आ गए। यहां जो चाहता था मरवान, जो चाहता था वलीद, वो ना हो सका। इमाम हुसैन दरबार से बाहर आ गए। अच्छा, इमाम हुसैन ने जो कहा था, जो पेशनिहाद की थी कि मैं मदीने में मजमाए आम में अपना फैसला सुनाऊंगा, उसको कबूल नहीं किया था। अब इमाम हुसैन जब दरबार से आ गए थे तो हर लम्हा ये खतरा था कि छुप छुपा के कभी भी इमाम हुसैन पर हमला हो सकता है। लिहाजा इमाम हुसैन ने कहा अब्बास सामान्य सफर तैयार करो, हम मदीने को छोड़ेंगे, हम मदीने को तर्क करेंगे। क्यों मौला? मौला आप पर हमला करेंगे, लोग छुप छुपा के अब्बास भी हैं, अली अकबर भी हैं, आपकी हिफाजत करेंगे, आप क्यों मदीना छोड़ रहे हैं? कहा नहीं, मैं ये नहीं चाहता कि मुझ पे छुप छुपा के हमला हो, मैं चाहता हूं सवाला काफिलों को पहचाने, इसलिए कर्बला में बीच मैदान में लाके जंग करूंगा, ताकि जमाना पहचाने कि किस किस के चेहरे पर शराफत की नकाब पड़ी हुई थी मगर दिल जलालतों में डूबे हुए थे। इमाम हुसैन ने मदीने को छोड़ने का फैसला किया, मगर मैं आपसे सवाल करूंगा, क्या आपको मालूम है मदीने को किस लिए छोड़ा इमाम ने? करबला के लिए तर्क किया मदीने को? क्या मदीने से करबला जाने के लिए निकले थे? नहीं। इमाम हुसैन का पहला मकसद क्या था, कहां गए? मदीने से करबला का रास्ता या कूफे का रास्ता अगर पैदल जाया जाए तो 15 दिन से ज्यादा का नहीं, 15 दिन से ज्यादा का रास्ता ये नहीं है। तो 28 रजब को इमाम हुसैन निकले तो 2 मुहर्रम को करबला में पहुंचे हैं। ये 5 महीने इमाम कहां रहे? कहां रहे? ये 5 महीने जहां रहे हैं ना इमाम, वहां इमाम हुसैन ने करबला की तैयारी की है। ऐसे ही करबला बर्पा नहीं की इमाम हुसैन ने, कहा मैं मक्का जाऊंगा,
मक्के जाऊंगा। ये यजीद की हुकूमत पर पहला हुसैन का तमाचा था, मक्के जाना। मौला मक्के क्यों जाना चाहते हैं, मक्के जाने का क्या मकसद है? 28 रजब को निकले इमाम और 3 शाबान को मक्के में पहुंचे, और 3 शाबान से लेकर 8 जिलहिज तक मक्के में रहे, और फिर 8 जिलहिज को हज को उमरा में तब्दील करके फिर कूफे के इरादे से निकले। यानी शाबान रमजान ज़िकार, 3 महीने मुसलसल इमाम हुसैन कहां रहे? मक्के में, खाने काबा के पास रहे। सवाल यह है कि क्यों मक्के को चुना, मक्के में क्यों रहे, मुस्तकीम करबला क्यों नहीं गए या मुस्तकीम कूफा क्यों नहीं गए, मक्के का बीच में क्यों रास्ता इंतखाब किया? का मौसम है हज का, कुछ महीने में हाजी आने वाले हैं, मदीने में अपने कयाम का फलसफा बताऊंगा तो फकत मदीने वाले सुनेंगे, अगर कूफे जब पहुंच जाऊंगा तो फकत कूफे वाले सुनेंगे। हुसैन चाहते तो डायरेक्ट शाम यजीद के मुकाबला करने के लिए यजीद के महल तक जा सकते थे, मगर वहां भी इतना फायदा नहीं होगा। मगर खाने काबा है, तमाम मुसलमानों की एक जाए इबादत, काबे पे जाऊंगा, मदीने वाले भी आएंगे, मक्के वाले भी होंगे, शाम वाले भी होंगे, हिजाज वाले भी होंगे, ईरान वाले भी होंगे, अफ्रीका वाले भी होंगे। 3 महीने अपने मकसद को सारी दुनिया को हुसैन खाने काबा पर बताएगा। ये सब इसीलिए ताकि सारी दुनिया के लोगों तक ये मकसद पहुंचे कि हुसैन किस लिए निकले हैं, हुसैन किस लिए निकले हैं। मैं अपने नाना की उम्मत की इस्लाह के लिए निकला, मैं चाहता हूं अम्र बिल मारूफ करूं, नहीं अनिल मुनकर करूं, और अपने नाना और बाबा की सीरत को जिंदा करूं। खाने काबा पर पहुंचे और 3 महीने मुसलसल इमाम ने खाने काबा पर कयाम किया। शाबान रमजान शव्वाल ज़िकार, 4 महीने खाने काबा पर रहे इमाम हुसैन, और इन 4 महीनों में बहुत से लोग बहुत से शहरों से आ आकर इमाम हुसैन से मिले, और इमाम हुसैन ने उन्हें अपने मकसद की तरफ दावत दी है। और ये 4 महीने थे कि जो इमाम हुसैन ने खाने काबा पे बाज उतारे। जानते हैं इस घराने के लोगों का काबे से क्या रिश्ता है? काबा है हक की एक निमाल, हक की एक निशानी काबा है, जहां भी परवरदिगार आलम को हक वाजे करना होता है, खाने काबा के जरिए से वाजे होता है। क्यों वाजे होता है? काब पहले जानशीन को भेजा, खाने काबा में भेजा था, आखिरी को भेजेगा, काबे से भेजेगा। हुसैन भी चाहते हैं कि अपने सफर को कूफे के लिए काबे से शुरू करे, ताकि पता लगे ये हुसैन का सफर नहीं है, ये हक का सफर है जो बादल के खात्मे के लिए शुरू हुआ है। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। लेकिन ये ना सोचे कि यहां इमाम हुसैन कहीं ये मंसूबा चल रहा था, उधर यजीद भी समझ गया था कि हुसैन क्या कर रहे हैं। यजीद ने अपनी चाल चली, यजीद ने क्या किया? यजीद ने कहा कि इस वक्त ना मक्के में कुछ करने की जरूरत है, ना मदीने में कुछ करने की जरूरत है, इस वक्त अगर कुछ करने की जरूरत है तो कूफे में, कूफे के माहौल को चेंज किया जाए। लिहाजा कूफे का जो यजीद का नुमाइंदा गवर्नर था वो कोई और था, बड़ा नॉर्मल सादा इंसान था। यजीद ने कहा नहीं, इससे काम नहीं हो पाएगा, इससे काम नहीं हो पाएगा। एक बहुत बदबख्त इंसान, खबीसुल नफ्स इंसान, जो बसरे का गवर्नर था, कौन? उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद। बसरे की गवर्नरी से फौरन माजूल करके कहा कि जाओ कूफे की गवर्नरी संभालो। क्यों? क्योंकि इतना आसान काम नहीं है, कोई आम इंसान इस काम को नहीं कर सकता। हुसैन से मुकाबले के लिए कम से कम इंसान को इतना बदबख्त होना चाहिए। यजीद भी समझता था कि उबैदुल्लाह के अलावा कूफे को कोई कंट्रोल नहीं कर सकता। और क्या प्लानिंग की उबैदुल्लाह ने? कूफे के लोग किसका इंतजार कर रहे थे? किसको खत लिखे थे कूफे के लोगों ने? इमाम हुसैन को।
مگر اب عبیداللہ ہے کہ جو کوفے میں جانا چاہتا ہے. عبیداللہ نے لوگوں کو اکٹھا کیا, کہا کوفے کے لوگ مجھے کوفے میں داخل نہیں ہونے دیں گے, کوئی ایسا طریقہ کار ہونا چاہیے کہ میں کوفے میں داخل ہو جاؤں. کہا کیا کرنا ہے؟ کہا حسین کا انتظار کوفے کے لوگ کر رہے ہیں. کہا پھر؟ کہا جاؤ میرے لیے ایک حسین جیسا لباس بنوا کر لاؤ, ایک حسین جیسی سواری, حسین جیسا امامہ. فوراً اپنے آپ کو شبیہ امام حسین بنایا اور کوفے میں جب داخل ہوا تو لوگ سمجھے کہ حسین آ گئے, نعرہ تکبیر کی آوازیں گونجنے لگی, لوگوں کو یہ اعتماد دھوکہ ہو گیا کہ حسین آ گئے. اچھا یہ بھی بڑا بدبخت تھا, اس نے راستے میں اپنے رخ سے نقاب نہیں اٹھائی, اس نے کہا نہیں میری سواری کو مستقیم اور سیدھا محل تک لے کے چلو. اور جب یہ محل میں چلا گیا اور تخت پر بیٹھ گیا جا کے, تب جا کے اپنی نقاب اٹھائی تو لوگوں کو پتا چلا کہ کیا نقصان ہوا ہے ہمارا. ہم جسے حسین سمجھ رہے تھے وہ تو کوئی اور ہے, مگر اس وقت لوگ آ چکے تھے دھوکے میں, اور ادھر امام حسین تھے کہ جو اپنی پلاننگ کی تیاری کر رہے تھے, اپنے لوگوں کو اکٹھا کر رہے تھے. یہ چار مہینے امام حسین نے ایک تو راز و نیاز کی ہے, دعائیں کی ہیں خداوند عالم سے, دعائیں منا جو خانہ کعبہ کے پاس پڑی ہے آج بھی مشہور ہے, خطبہ منا اور دعائیں عرفہ امام حسین نے خانہ کعبہ کے پاس پڑی. اور اس کے بعد امام حسین نے اپنے مقصد کو واضح کر دیا کہ جب کہہ کے چلے تھے نا مدینے سے چلے تھے تو دربار میں یہ نہیں کہا تھا کہ حسین یزید کی بیعت نہیں کرے گا, بلکہ ایک تاریخی جملہ کہا تھا حسین نے. کیا کہا تھا؟ مثلی لا یبالی مثلا, مجھ جیسا اس جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا. مولا آپ کا یزید کا معاملہ ہے, یہ کہیے نا حسین یزید کی بیعت نہیں کر سکتا. حسین بتانا چاہتے قیامت تک یزیدی کردار بھی آتے رہیں گے, حسینی کردار بھی آتے رہیں گے, مگر جس کے دل میں میرا کردار ہوگا کبھی یزیدی کردار سے ہاتھ نہیں ملا سکتا. اور اس کی عملی تصویر 1400 سال بعد رحمان معظم نے دکھائی ہے کہ جب اتنا ایران کا ماحول خراب ہوا تو لوگوں نے کہا کہ آپ کیوں نہیں معاملہ کر لیتے, معاہدہ کر لیتے, مذاکرہ امریکہ سے کر لیجئے, کیا مسئلہ ہے, ہمارے سارے معاملات حل ہو جائیں گے. یہی جواب خامنائی نے دیا کہ 1400 سال پہلے جب حسین نے یزید کی بیعت نہیں کی تھی تو آج کے زمانے کی بھی کسی یزید کی بیعت حسین کا چاہنے والا نہیں کر سکتا. یہ کردار ہے حسین کا جو قیامت تک زندہ رہے گا. حسین نے پیغام دیا ہے, یہ حسین اور یزید کا مقابلہ نہیں ہے, یہ دو کرداروں کا مقابلہ ہے, کہ ایک کردار قیامت تک کے لیے مشعل راہ بنے گا. اگر حق کے لیے نکلنا ہے تو حسین کے کردار کو دیکھ لینا, جہاں جہاں بھی حق کے لیے نکلو گے اگر سامنے آئیڈیل حسین کو بنایا تو پروردگار تمہیں حق کے میدان میں کامیاب کرے گا. صلوات پڑھے محمد والے محمد. یہی وجہ تھی, یہی سبب تھا کہ جو امام حسین کربلا کے لیے نکلے ہیں, مدینے کو چھوڑا ہے, حسین دین بچانا چاہتے ہیں, اسلام کی حفاظت کرنا چاہتے ہیں, قرآن بچانا چاہتے ہیں. ہم اپنے محسن کو کبھی بھولتے نہیں, جس نے دین پر احسان کیا ہو اسے کبھی فراموش نہیں کرنا چاہیے. یہی وجہ ہے کہ آج کی شب آپ مجلس عزائے حسین برپا کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. آج کی رات آپ نے اے مولا قیام کی ابتدا کی تھی, آپ نے ہمیں فراموش نہیں کیا. عزیز و واقعاً ایک تصور ہے کہ جو میں آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں, یہ نہ دیکھیں کہ یزید نے 3 سالوں کی حکومت میں کیا کیا کیا. امام حسین کو فرزند رسول کو قتل کیا, دنیا کا سب سے سنگین جرم, خانہ کعبہ پر حملہ کیا, دنیا کا سب سے سنگین جرم, مدینے کو تاراج کر کے مسجد الحرام کی مسجد النبوی کی بے حرمتی ہوئی, دنیا کا سب سے سنگین جرم, 3 دنیا کے سب سے سنگین جرم یزید نے کیے. آخر کار 3 سال بعد واصل جہنم ہوا. مگر عزیزو اگر یہ حسین کا قیام نہ ہوتا تو یہ بات فقط ان 3 جرموں تک نہ لگتی.
हुसैन कयाम करके बता रहे हैं कि ये ना देखना कि यजीद ने क्या क्या किया, बल्कि ये सोचना कि अगर हुसैन कयाम ना करते तो यजीद और क्या क्या कर सकता था। हुसैन ने एक ऐसे बेलगाम और सरकश घोड़े को रोका है कि जिसकी सरकशी की कोई इंतहा ना होती। आज दीन इस्लाम इस शक्ल पर बाकी ही ना होता अगर हुसैन 60 हिजरी और 61 हिजरी में कयाम ना करते, ये दीन बाकी ना होता। यही तो वजह है, आपने कभी सोचा कि हमारे तो मासूम 14 है मगर सबसे पहले हर नमाज के बाद अस्सलाम वालेकुम या अबा अब्दुल्ला क्यों कहते हैं हम? ये यही वजह है कि आज हम समझते हैं कि इस्लाम को लाने वाले, दीन को लाने वाले का नाम मुस्तफा है मगर इस दीन को बचाने वाले को हुसैन कहते हैं। और कितना अजीम काम किया है, जब तो आप ज़ियारत पढ़ते हैं, अभी ज़ियारत पढ़ेंगे, अस्सलाम वालेकुम या वाले आदम अस्सलाम या वाले नूहिन नबी इल्ला नूह के वालिद, आदम के वालिद, इब्राहिम के वालिद, मूसा और ईसा के वालिद, ये 124 अंबिया के वालिद क्यों कह रहे हैं हम? सवा लाख अंबिया के वालिद हुसैन अकेले कैसे हो सकते हैं? हुसैन बता रहे हैं ना कि जो इतने सालों में 124,000 अंबिया ने किया था उन अंबिया की मेहनत बर्बाद होने वाली थी। इन 5 महीनों के कयाम में जो 124,000 नबियों की मेहनतों को बचा ले उसे हुसैन कहते हैं। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। इसीलिए हम सबसे पहले सलाम हुसैन को करते हैं कि नमाज बाकी है तो हुसैन आपकी वजह से, आपके वसीले से, रोजा बाकी है तो आपके वसीले से, हज बाकी है तो आपके वसीले से। और फिर अगर ये बात कर दी तो मैं फिर ये भी वाजे कर दूं कि फिर बाकी इमाम के बाद हम 8वें इमाम को सलाम क्यों कहते हैं। अगर इस्लाम बाकी है तो हुसैन की वजह से, और अगर शियत बाकी है तो 8वें इमाम की वजह से। इसके पीछे फलसफा है कि 3 इमामों को नमाज के बाद सलाम क्यों किया जाता है। इस्लाम हुसैन ने बचाया, शियत इमाम रजा ने बचाई। उस वक्त कि जब खतरे थे शियत पे, कोई 4 इमाम के बाद रुक जाता था, कोई 5 इमाम के बाद रुक जाता था, कोई 6 इमाम के बाद रुक जाता था, कोई 7 इमाम के बाद रुक जाता था, मगर इमाम रजा ने ऐसा विलायत का हिसाब किया कि जो 8वें तक आया फिर 12वें तक कहीं नहीं रुका। जो 8वें तक पहुंच गया फिर उसने 12वें तक इमाम को मारा। ये इमाम रजा का इंतजाम था। और आखिरी इमाम को क्यों सलाम करते हैं? क्योंकि वो हमारे जिंदा इमाम है, इन्हीं की वजूद के जरिए से हमें रिस्क मिलता है, यही हुज्जते खुदा है जमीन पे। तो हम अपने मोहसिनों को याद रखते हैं, भूला नहीं करते हैं, इसीलिए हर नमाज के बाद सलाम करते हैं कि मौला आप ना होते तो हमें ये दीन ना मिलता, आप ना होते। तो आज करबला का पहला कदम इमाम हुसैन ने रखा है। इसकी तारीख को मुसलसल पढ़ने की जरूरत है, मुफस्सल पढ़ने की जरूरत है कि इस सफर में इमाम हुसैन ने क्या क्या किया, किस किस से मिले। कूफे की तरफ नुमाइंदा भेजा मुस्लिम इब्ने अकील को, मगर कूफे के अलावा भी बसरे में भी नुमाइंदा भेजा था, और जगह भी इमाम ने अपने नुमाइंदे भेजे थे। किसे भेजा था, उनके साथ क्या हुआ, ये सब तारीख के पहलू है जिसको हमें मुतालिया करना है, पढ़ना है। मगर इमाम के लिए मदीना छोड़ना इतना आसान नहीं था, यह आसान काम नहीं था कि अपने वतन को छोड़ दे कोई। आपको अपने वतन से मोहब्बत है, मुझे अपने वतन से मोहब्बत है, क्या हमें अपने वतन से मोहब्बत हो सकती है? हुसैन को मदीने से मोहब्बत नहीं हो सकती। अजीजों, अपना वतन अक्सर लोगों को छोड़ना पड़ता है, कभी रोजगार के लिए, कभी और किसी मकसद के लिए, मगर हुसैन ने वतन छोड़ा नहीं है, हुसैन से वतन छुड़वाया गया है। अब मदीना इस लायक नहीं रहा कि हुसैन मदीने में और रुके, अब हुसैन को दीन की हिफाजत के लिए निकलना पड़ेगा। हुसैन ने कहा, अब्बास सामान सफर तैयार किया जाए। मेहनतनामा बनाया गया, फहरिस्त तैयार की गई, कौन कौन हमारे साथ जाएगा। अली अकबर का भी नाम, असगर का भी नाम, कासिम का भी नाम है, और मोहम्मद का भी नाम है। एक मरतबा मोहम्मद हनफी आगे आते, मौला कहां का इरादा है? कहा भैया मैं करबला
مردوں کو لے جائیے، یہ خواتین کو کیوں لے کے جا رہے ہیں؟ کہا نانا نے فقط اتنا نہیں کہا تھا حسین تمہیں شہید ہونا پڑے گا، یہ بھی کہا تھا کہ تمہاری شہادت کے بعد زینب کو اسیر ہونا پڑے گا۔ حسین نے بہت بڑی قربانی دی ہے، کوئی اپنے گھر والوں کو لے کے ایسے نہیں نکلتا جیسے حسین نکلے ہیں۔ حسین کا یہ قافلہ تیار ہوا۔ عزیزوں، حسین نے جو آج کی رات گزاری ہے جانتے ہیں کتنی بے چینی سے گزاری ہے؟ حسین کبھی نانا کے مزار میں گئے، کبھی بھیا حسن کی قبر میں گئے، کبھی بقیہ میں، وہ مخفی قبر جو آج تک معلوم نہیں، اپنی ماں کی قبر پہ گئے ہیں، رسول کی قبر پہ جا کے کہتے ہیں نانا رسول اللہ، حسین خدا حافظی کے لیے آیا ہے، نانا آپ کے دین کو بچانے کے لیے حسین جا تو رہا ہے، مگر افسوس اس بات کا ہے آپ کے روزے پر چراغ جلانے کے لیے اب حسین نہیں آئے گا۔ عزیزان محترم، رسول کے روزے کی زیارت کے بعد بھیا کی قبر پہ گئے بھیا حسن، حسین جا رہا ہے بھیا خدا حافظ۔ علماء پڑھتے ہیں خطبہ سے میں نے سنا ہے کہ اس کے بعد میں جب اپنی ماں کی قبر پہ جانے کا ارادہ کیا تو حسین نے بکیا میں اپنے آپ کو گرا دیا، نکلنے کو تیار ہے۔ جانتے ہیں اس قافلے کا چاہو اچن کیا ہے؟ محمل میں، سواریوں میں، اونٹوں پر بیبیوں کو احترام سے بٹھایا جا رہا ہے، محملوں لگائی گئی ہیں اونٹوں پر، کجاوے لگائے گئے ہیں، مولا پاس آگے بڑھ کے سہارا دیتے ہیں، علی اکبر سہارا دیتے ہیں، اور اس گلی کو بنی ہاشم کی خالی کرا لیا گیا ہے کہ جہاں سے بیبیاں سوار ہو رہی تھی کوئی یہاں سے نہ گزرے۔ بنی ہاشم کے خاندان کی خواتین محمل میں سوار ہو رہی، اللہ اللہ اطلاع سغرا کی کیا محبت آ گئی تھی، آج اصغر سغرا کی آغوش نہیں چھوڑ رہے تھے۔ علماء پڑھتے ہیں کہ ایک مرتبہ حسین آگے بڑھے، اصغر کے کانوں میں کچھ کہا،
सोगरा को नाले नहीं जा सके सयाल मुलाजीन असलबु अयम कलबु यलकलबून इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन जज़ाम बक़ज़ाहि व तस्लीमन लिल अम्र परवरदिगार हमारी इस क़लील सी इबादत को अपनी बारगाह में कबूल फरमा आमीन जो आके हुसैन के गम में रो रही है हमें दुनिया के किसी गम में ना रुला मोमिनों में ना जहाँ जहाँ भी उनकी जान माल इज्जत आबरू की हिफाजत फरमा जो बीमार है घर के बीमारे करबला सेहत कामिल अता फरमा।